हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। और दोस्तों अभी हम लोग जा रहे हैं झरना, जा रहे हैं सहस्त्रधारा झरना। और आपको तो पता है अभी हम लोग मंडला में घूम रहे हैं, है ना। तो सहस्त्रधारा झरना जा रहे हैं और यहाँ पे देखिए चट्टाने हैं, कुछ अलग प्रकार की चट्टाने हैं। थोड़ा दूर जाना पड़ता है। हम लोग की गाड़ी वहाँ खड़ी है सहस्त्र बाहु मंदिर के पास, और झरना देखने के लिए जो है वो थोड़ा चलना पड़ेगा हम लोग को। काफी चलना पड़ेगा वैसे मेरे को लगता है ना। अच्छी कितनी बारीक रेता है ना यहाँ पे। कहाँ से चले, कहाँ घूम के, यहाँ से जगह नहीं है। घूमना पड़ेगा दोस्तों थोड़ा सा। यहाँ पे को झरने तक पहुंचने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर आपकी गाड़ी नहीं आ सकती है, क्योंकि यहाँ पे चट्टाने देख सकते हैं आप। आपकी गाड़ी यहाँ पे नहीं आएगी, है ना। और यहाँ पे कहीं कहीं पे गंदगी पड़ी हुई है। ये चट्टाने, यहाँ पे दोस्तों जो चट्टाने है ना वो कुछ अलग टाइप की है मेरे को लगता है जीजू। ये जो चट्टाने ये कुछ अलग टाइप की है ना। और देखिए चट्टाने कुछ अलग टाइप की है। ओह, यहाँ पे थोड़ा चलने में दिक्कत हो रही है ना, इसलिए फिर भी चले जा रहे हैं। उबड़ खाबड़ मतलब उबड़ खाबड़ ये रास्ते हैं ना, इसलिए। ये यहाँ से कैसे जाऊंगी। ओ भगवान जी, सो दोस्तों अपन आ गए सहस्त्रधारा जलप्रपात। ओ ये देखिए दोस्तों अपन पहुंच गए हैं सहस्त्र धारा जलप्रपात अभी, और पास में चलेंगे। अभी आप यहाँ से व्यू देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। काफी दूर तक है ना, क्यों। ये देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है ऐसी जगह पे चलने के लिए। ठीक है।
हम लोग अभी वाटरफॉल के पास पहुंच गए हैं। ये देखिए, ये वाटरफॉल है और कितना खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ पे तरह तरह के पक्षी भी हैं जो बहुत क्यूट लग रहे हैं। अभी आप यहाँ के कुछ अच्छे से सीन एंजॉय कीजिए।